एक बिल्ली यहाँ पर सो रही थी। तभी यहाँ चींटियां जाकर उसके बाल को छिलकर भाग जाती हैं। तभी उसे बिल्ली को होश आता है। वह देखी है कि मेरे ऊपर बाल ही नहीं है। जब उसका पता लगती है तो उसको पता चलता है कि चींटियां मेरी बाल को लेकर चली गई हैं। तब गड्ढे में जाकर देखते हैं। तब उसकी सजा देने के लिए कुछ विचार बनाती है। पर क्या? पर चींटियां ही बिल्ली पर भारी पड़ गई और इसके ऊपर कूद पड़ी अचानक से और तीर चलाने लग पड़ी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नई नई वीडियो आती रहेंगी।